بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين وصلى الله على النبي الكريم ويجب في نجس جاوز المخرج أكثر من درهم هذا مذهب أبي حنيفة وأبي يوسف وهو أن يكون ما تجاوز أكثر من قدر الدرهم وعند محمد يعتبر ما تجاوز المخرج مع موضع الاستنجاء. عزیزان گرامی، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. گزشتہ سبق میں ہم نے یہ بات پڑھی ہے کہ استنجاء بالحجر بھی شریعت میں کافی ہے اور معتبر ہے، اور کس طریقے سے کیا جائے گا، کیفیت طریقہ، کیفیت استنجاء بالحجر کو بھی بتلا دیا گیا. یہاں سے بتانا یہ چاہتے ہیں کہ اگر نجاست مخرج جائے نجاست سے متجاوز ہو کر قدر درہم سے بھی بڑھ جائے جو کہ قابل عفو نہیں ہے، تو ایسی صورت میں پانی سے استنجا کرنا واجب اور ضروری ہوگا. اب یہاں پر صرف پتھر سے صفائی حاصل کرنا کافی نہیں ہوگا. البتہ اس سلسلے میں ائمہ احناف کے درمیان اختلاف ظاہر کیا گیا، بتایا جا رہا ہے کہ قدر درہم سے جو نجاست زائد ہو وہ مقام استنجا، موضع نجاست، اور اس سے جو متجاوز ہے، دونوں کو ملا کر کے، یا موضع نجاست مقام استنجا کی نجاست کو چھوڑ کر جو اطراف میں پھیلی ہوئی نجاست ہے صرف وہ قدر درہم سے زائد ہو. چنانچہ اس سلسلے میں شیخین کی رائے یہ ہے کہ قدر درہم سے جو نجاست زائد ہو، متجاوز مخرج سے جو متجاوز ہے وہ قدر درہم سے زائد ہونا چاہیے، گویا کہ مقام نجاست اور مخرج کی جو نجاست ہے اسے چھوڑ کر پھیلنے والی نجاست ایک درہم سے زائد ہو تو پانی کے سے استنجا کرنا اور صفائی حاصل کرنا واجب اور ضروری ہے. گویا کہ شیخین کے نزدیک مقام استنجا کا اعتبار ساقط ہے، جبکہ امام محمد رحمت اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ یہاں موضع نجاست، مقام نجاست اور اس سے متجاوز ہونے والی نجاست دونوں کا اعتبار ہے، اسے ملا کر کے دیکھے، اگر وہ قدر درہم سے زائد ہو تو اب پانی کے استعمال کی ضرورت ہوگی، پانی کا استعمال کرنا ضروری ہوگا. شیخین کے نزدیک بنیاد یہ ہے کہ شریعت نے جب استنجا بالحجر کی اجازت دی تو یہ بات واضح ہے کہ پتھر سے مکمل نجاست ختم نہیں ہوتی، کچھ نہ کچھ نجاست مقام پر، پاخانے کی جگہ پر لگی رہتی ہے جس کو شریعت نے معاف کر دیا ہے، اسے دھونے کی ضرورت نہیں. اور ہم نے حدیث پہلے پڑھی ہے کہ ایک درہم کے بقدر معاف ہے، اس سے زیادہ لگے تو دھونا پڑے گا. تو گویا شیخین یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاخانے کی جو جگہ ہے اس پر اور اس کے علاوہ ایک درہم کے برابر اور لگ جائے تو بھی معاف ہے، تو گویا کہ تقریباً دو درہم کے برابر معاف ہوا. اس لیے کہ
पत्थर से पोछने वाली जो हदीस है, गोया शरीयत ने पाखाने की जगह हदीस इस्तिंजा की वजह से साकित कर दी। तो अब दिरहम वाली हदीस की वजह से दिरहम की जो मिकदार होगी वो उसके अलावा होगी, गोया शेखैन के मज़हब के मुताबिक सहूलत ज़्यादा है। और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक इस्तिंजा की जगह और उसके अलावा जो जगह है अतराफ की, कुल मिला के एक दिरहम से जायद हो तो इस्तिंजा बिलमा ज़रूरी है। वो दरअसल कयास करते हैं पाखाने की जगह को दूसरी जगहों पर, कि अगर नजासत पाखाने की जगह के अलावा दूसरी जगहों पर लग जाए तो कुल एक दिरहम माफ़ है। तो उस पर कयास करते हैं, वो कहते हैं कि पाखाने की जगह के साथ एक दिरहम ही माफ़ है, एक दिरहम ही, गोया वो जाए मकामे नजासत मखरज की नजासत का भी एतबार करते हैं एक दिरहम के बकदर और मुतजावीज़ होने के सिलसिले में। हाजा मज़हब अबी हनीफा व अबी यूसुफ व यकुन मा तजावज अक्सर मिन क़द्र दिरहम, ये तरफ़ैन का मज़हब है, ये शेखैन का मज़हब है कि जो नजासत मखरज से मुतजावीज़ हो एक दिरहम से बढ़ जाए। और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक योतबर मा तजावज المخرج مع موضعه الاستنجاء, एतबार किया गया है मखरज से जो मुतजावी नजासत है مع موضع الاستنجاء, موضع استنجاء की नजासत के साथ साथ। ولا يستنجي بعزم وروس ويمين وكره استقبال القبلة واستدبارها في الخلاء ولا يختلف هذا عندنا في البنيان والصحراء। इस इबारत में साहेब वक़ाया चंद उन चीज़ों को बयान कर रहे हैं जिनसे शरीयत ने इस्तिंजा करने को ममनू करार दिया है, और ये ममानात मकरूह तहरीमी के दर्जे की है कि इन चीज़ों से इस्तिंजा करना, इजाले नजासत करना मकरूह तहरीमी है। उसमें सबसे पहली चीज़ बयान फरमाई हड्डी से इस्तिंजा करना मकरूह तहरीमी, हड्डी से इस्तिंजा करना मकरूह तहरीमी है, इसलिए कि हदीस पाक में बहुत साफ लफ्ज़ों में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हड्डी से इस्तिंजा करने को मना फरमाया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रावी है, अन अब्दुल्लाह इब्ने मसूद رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تستنجوا بالروس ولا بالعظام فإنه زاد إخوانكم من الجن। आप अलैहि सलाम ने फरमाया कि लीद से और हड्डियों से इस्तिंजा ना करो, इसलिए कि ये तुम्हारे भाई जिनों की खुराक है। इस हदीस पाक में हड्डी से गोया इस्तिंजा करने की ममानात की बुनियाद उसका जिन की खुराक होना है। अल्लाह ताला इन हड्डियों पर जो हम फेंक देते हैं दोबारा अपनी कुदरत से गोश्त तो चढ़ा देते हैं और वही हमारे भाई जिनों की खुराक होती है। अब रही बात रौस लीद से इस्तिंजा करने की ममानात की जो बुनियाद है वो ये है कि वो नापाकी है, वो पलीद है, वो मकाम को और गंदा करेगी, ना के साफ, इसलिए उससे इस्तिंजा करना अच्छा नहीं। और उसके लीद के नापाक होने की हदीस हम इससे पहले पढ़ चुके हैं कि अन्नहु समी अब्दुल्लाह यकूलु अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-गाइत फअमरनी अन आतीहि बिसलासति अहजारिन फवजदतु हजरैन वल्तमस्तु सालिसा फलम अजिद फअखस्तु रौसतन फअतैतुहा बिहा فأخذ الحجرين وألقى الروس وقال هذا ركس। कहते हैं कि मैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम
वो कहते हैं रावी के मैंने हज़रत अब्दुल्ला को ये कहते हुए सुना कि आप अलैहिस्सलाम इस्तिंजा और पाखाना के लिए तशरीफ़ लाए, मुझे हुक्म दिया कि मैं 3 पत्थर लाऊं। मैंने तलाश किया, 2 पत्थर मिले, तीसरा नहीं मिला, तो मैंने एक लीद ले लिया और वो आप अलैहिस्सलाम के पास हाजिर किया। तो आपने 2 पत्थर तो ले लिए, वो अलकर रौसत लीद को फेंक दिया और फरमाया हाजर रिक्सन, ये तो पलीद है, ये तो नापाक है, इससे इस्तिंजा करना दुरुस्त नहीं। वयमीन, तीसरी बात है, दाएं हाथ से इस्तिंजा करना भी मकरूह तहरीमी है, इसलिए कि तमाम अच्छे और अशरफ कामों में दाएं हाथ का इस्तेमाल किया जाता है और बाएं हाथ का इस्तेमाल उसके अलावा कामों के लिए है, और इस्तिंजा करना चूंकि अशरफ नहीं, इसलिए बाएं हाथ का इस्तेमाल होना चाहिए, दाएं हाथ का इस्तेमाल करना गोया अदब के खिलाफ होगा। और हदीस पाक में मुमानात भी मौजूद है, आगे फरमाया कि इस्तेकबाले किबला और इस्तिदबारे किबला पेशाब और पाखाना के वक्त, फिल खलाई पेशाब और पाखाना करते वक्त इस्तकबाले किबला और इस्तिदबारे किबला दोनों मकरूह तहरीमी हैं। इस्तकबाल कहते हैं अपने चेहरे को किबले की तरफ करना, और इस्तिदबार अपनी पुश्त को, पिछले हिस्से को किबले की तरफ करना। इसलिए कि ये ताज़ीम किबला के ख़िलाफ़ है, ये बेअदबी है, और आप अलैहिस्सलाम ने बहुत वाज़े अल्फाज में इसको मना फरमाया है। आपने फरमाया इज़ अज़ाब अहदुकुम अल-ग़ाइता फ़ला तस्तक़बिलु अल-क़िबला वला तस्तदबिरुहा, कि जब तुम में से कोई बैतुल खला आए, पेशावर पाखाने की जगह आए, तो न इस्तकबाले किबला करो और न इस्तिदबारे किबला करो। इज़ा ज़हब अहदुकुम इल-ग़ाइत फला यस्तकबिलुल क़िबलता वला यस्तदबिरु बिग़ाइतिन व बौलिन। अब ये हुक्म हमारे नज़दीक तो अहनाफ के नज़दीक बराबर है, चाहे इस्तिंजा आबादी में किया जाए या सहरा और जंगल में किया जाए, हुक्म बदलेगा नहीं। वला यख्तलिफु हाज़ा इंदना फिल बुनियानी व सहराई, यानी मकरूह तहरीमी जिस तरह जंगल में मकरूह तहरीमी है इस्तकबाले किबला और इस्तिदबारे किबला, इसी तरह आबादियों में भी ये मकरूह तहरीमी हैं। चुनांचे मकानों में जो बैतुल खलाएं बनाई जाए और बनाई जाती है, उसमें इस बात का, उसके रुख को शिमालन और जुनूबन रखना चाहिए, ना कि शरकन और गरबन, ताकि इस्तकबाले किबला और इस्तिदबारे किबला लाजिम ना आए, इसका एहतमाम होना चाहिए और होता है। अलबत्ता इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह वो कहते हैं कि आबादी में इस्तकबाले किबला और इस्तिदबारे किबला मकरू नहीं है। उनके पास इस सिलसिले में वो हदीस है जो बुखारी और मुस्लिम ने जिसकी तखरीज फरमाई है, जिसके रावी हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। वो खुद फरमाते कि अन्नहु रअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ज़ी हाजतहु मुस्तदबिरल क़िबलती। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर अपना मुशाहदा बयान करते हुए कहते हैं कि मैंने आप अलैहिस्सलाम को
इस्तिदबारे किबला किबले की तरफ पुश्त करके कजाए हाजत करते देखा। इस और जाहिर सी बात है आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये अमल बुनियान और आबादी में रहा, रिहायशी जगह पर। लेकिन जो रिवायत अभी हमने आनाफ के इस्तिदलाल में पढ़ी, ज़ज़ाहब अहदुक मिनल ग़ाइत फला यस्तकबिलुल क़िबला वला यस्तदबिरु बिग़ाइतिन वबौलिन, यह आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कौल है और मुतलक है। इसके इतलाक से हम ये इस्तिदलाल करते हैं कि बुनियान और सहरा की कोई बंदिश और कैद नहीं होंगी, ये हुक्म हर जगह पर बराबर होगा और ये अमल मकरूह तहरीमी होगा। दूसरी उसूली बात, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को जवाब में हम ये कहेंगे कि आपने जो रिवायत पेश फरमाई है वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अमल है, और हम जो इस्तदलाल में पेश कर रहे हैं वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कौल है। और ये उसूल सब जानते हैं कि जब कौल और फ़ैल में, हदीस कौली और हदीस फ़ैली में जब तआरुस पैदा हो, तो तआरुस के वक्त उसूल यही है कि हदीस कौली को तरजीह दी जाती है और हदीस कौली हदीस फ़ैली पर मुकद्दम होती है। लिहाजा चाहे बुनियान हो या सहरा हो, दोनों जगह पर बवक्ते इस्तिंजा बवक्ते बौलो बराज, इस्तिदबारे किबला और इस्तकबाले किबला दोनों ही मकरूह तहरीमी रहेगा। इसी को फरमाया आखिरी इबारत में, वला यख्तलिफ हाज़ा इंदना फिल बुनियानी व सहराई, कि हमारे नज़दीक ये हुक्म नहीं बदलेगा बुनियान यानी आबादी व सहराई और जंगल में, हर जगह पर हुक्म यही रहेगा। अभी जैसा हमने आगे पढ़ा कि बात चीज़ों से इस्तिंजा करना मकरूह है, हड्डी से है, लीद से है और दाएं हाथ से। दाएं हाथ चूँकि अशरफ कामों के लिए इस्तेमाल होता है, इससे पता चला कि ऐसी तमाम चीज़ों से इस्तिंजा करना इज़ालाए नजासत के लिए हर उस चीज़ का इस्तेमाल मकरूह तहरीमी रहेगा जो काबिले एहतराम है, काबिले शरफ है, या जो अच्छे कामों के लिए इस्तेमाल की जाती है। जैसे कि हमारे ज़माने में कागज़ जो है वो कुरान की किताबत, हदीस की किताबत और अच्छे काम चीज़ों के लिखने पढ़ने के लिए इस्तेमाल होता है, वो काबिल एहतराम है, वह आलात इल्म में से। इसी तरह पेन का इस्तेमाल करना जो आला इल्म है, ऐसी हर चीज़ से इस्तिंजा करना मकरूह तहरीमी होगा जो काबिल एहतराम है, इससे कि उससे बेअदबी लाजिम आती है। इसी तरह हर ऐसी चीज़ से इस्तिंजा करना भी मकरूह होगा जो इंसान के उस मकाम को नुकसान दे सकती है, जैसे कि तेज़ और धारदार चीज़, नोकीली चीज़ जो मखरज को काट दे, ज़ख्मी बनाए, ऐसी चीज़ों के इस्तेमाल से भी परहेज करना ज़रूरी होगा। और फ़िक्ह की बाज़ किताबों में ये बात भी मौजूद है कि पेशाब और पाखाना करते वक्त बेज़रूरत बोलना भी मकरूह है। ऐसे ही सलाम का करना और सलाम का लेना यानी उसका जवाब देना, ये दोनों बातें भी मकरूह है। अल्लाह ताला इन मसाइल पर हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और जो कुछ हमने पढ़ा है उसको समझना हमारे लिए आसान फरमाए। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाही वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।